हेलो एवरीवन, आई एम योर फेवरेट नूर। तो रात के 12 बजते ही मेरी फीड में ऐसे ऐसे खाने आते हैं कि उन्हें देख के खाने का मन करता है। तो मैंने भी सुबह सुबह सोच लिया था कि मैं सुबह उठ के कुछ अच्छा बनाऊंगी। तो मैं यहाँ पे बना रही थी वेज मंचूरियन, जिसका मैंने सारा सामान रात में ब्लिंकिट से मंगवा लिया था। और यहाँ पे मैं फटाफट से बनाने लग जाती हूँ। ऐसे मैं सिर्फ इसको बनाने के लिए सुबह उठी थी, वरना ऐसे मैं कभी भी सुबह नहीं उठती जब मेरी छुट्टियाँ होती हैं। पर मैं इसे बनाने के लिए उठ गई, पता नहीं मुझे क्या हो रहा था कि मुझे इसे बनाना ही था। और ये फीड पे मेरे काफ़ी टाइम से था, तो मैंने सोचा इसे ट्राई करते हैं। और भाई साहब, इसको बनाने के बाद भाई साहब टेस्ट ऐसा था, मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा था, ना मेरे घर वालों को, कि मैंने बनाया है। ओके, आज के लिए इतना ही, बाय।